दोस्तों, क्या आपने कभी बिना सर वाला मुर्गा देखा है? यकीनन नहीं देखा होगा। दोस्तों, ये बात है सन 1945 की। मौसम खिज़ा की एक सर्द रात में लॉयड ऑल्सन, जो कि फ्रूटा कोलोराडो का एक रिहायशी और किसान था, रात के खाने में मज़ेदार चिकन खाने की गर्ज से उसने मुर्गियों के शेड से एक मुर्गा उठाया। लॉयड ऑल्सन एक तजर्बेकार इंसान था, लेकिन इस बार उसने गलती से मुर्गे को गर्दन से थोड़ा ऊपर से काट दिया। मुर्गे ने अपने सर का कुछ हिस्सा खो दिया। इसी दौरान मुर्गा उसके हाथ से निकला और भाग गया। लॉयड ऑल्सन सुबह जब उठा तो उसने देखा कि मुर्गा अभी भी जिंदा था और उसके सर का बिल्कुल थोड़ा सा हिस्सा उसकी गर्दन से जुड़ा हुआ था। इस तरह ये मुर्गा बिना सर वाले मुर्गे के नाम से मशहूर हो गया और करीबन 18 महीने जिंदा रहा।